नमस्ते दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बताने जा रही हूँ कि अदरक का कहवा कैसे बनाया जाता है। यह कहवा सर्दी और खांसी में बहुत ही लाभदायक है और खाने में भी बहुत टेस्टी होता है। तो आप जिसे भी सर्दी और खांसी हुई है उसे आप ये कहवा दीजिए, सुबह शाम दीजिए। एक एक चम्मच एक बार बनाकर आप रख लीजिए और सुबह शाम गर्म करके हल्का गुनगुना करके दीजिए, तो जो भी खांसी और सर्दी है वो ठीक हो जाएगी। तो आइए देखते हैं कैसे बनता है एक कहवा। यह लिया है मैंने अदरक, इसे मैंने अच्छे से छील कर धोकर साफ कर लिया है। और यहाँ पर है थोड़ा सा गुड़ और इतना ही हम घी लेंगे, देसी घी लेना है आपको। यहाँ पे मैंने घी रखा हुआ है। तो मैं सबसे पहले तो इस अदरक को पीस कर तैयार कर लेती हूँ। मिक्सी में पीसिए आप या फिर सिलबट्टे पर, जैसे भी पीसना है पीस लीजिए, लेकिन पानी मत डालिए, आप बिना पानी के ही पीस लीजिए। सूखा सूखा सा दरदरा पीस लेना है। तो सबसे पहले मैं पीस कर इसे आपसे मिलती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने इसे पीस कर तैयार कर लिया है। मिक्सी में मैंने पीसा है, बहुत ही आसानी से पीस गया है। सिलबट्टे पर भी आसानी से पीस जाता है। तो इसे मैं एक बर्तन में इकट्ठा कर लेती हूँ। ये निकाल लिया है मैंने बर्तन में। अब मैं इसमें गुड़ डाल देती हूँ। गुड़ मैंने फोड़ लिया था। फिर हम इसमें घी डालेंगे। जितना गुड़ उतना घी उतना ही अदरक रहेगा। अब मैंने इसे गैस जलाकर धीमी आंच पर रख दिया है गैस पे पकने के लिए। और इसे हम लगातार चलाएंगे, चलाते हुए पका लेंगे। घी और अदरक मेल्ट होना शुरू हो गया है। देखिए ये दवा पक रही है। इसका टेस्ट इतना अच्छा होता है कि अगर एक बार कोई खा ले तो मांग मांग कर खाएगा, क्योंकि बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। घी और गुड़ के कारण अदरक का तीतापन नहीं रहता और फायदा तो करता ही है। अब ये दवा तैयार हो गई है। अब इसे हम गैस बंद कर देते हैं और इसे बर्तन में निकाल लेते हैं। तैयार है टेस्टी दवा, किसी को भी सर्दी खांसी को ठीक करने के लिए। ये देखिए गर्मा गर्म और स्वादिष्ट दवा तैयार है। इसे आप ठंडा करके रख दीजिए फ्रिज में। जिसे तकलीफ है उसे एक एक चम्मच दीजिए सुबह शाम, तो बिल्कुल जो है खांसी और सर्दी दूर हो जाएगी। मिलते हैं दोस्तों आपसे अगले किसी ऐसे ही वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।